तो दोस्तों आज मैजिक 5 प्रो अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, उसका आप इसको वीडियो देख रहे हो। देखो ये बहुत अच्छा ऑनर मैजिक 5 न्यू फ़ोन आया है। 100x जूम है इसका, बैटरी का जो है चार्जिंग स्पीड वो भी बेस्ट है। अनबॉक्सिंग कर रहे, देखो इसका डिस्प्ले 120 हर्ट्ज LTPO डिस्प्ले, कैमरा क्वालिटी, डिस्प्ले क्वालिटी, डिफरेंट चीज़ें आएंगी। देखो अभी फ़ोटो का क्लैरिटी देखो, डिस्प्ले का क्वालिटी देखो, अच्छा है। अभी आप इसको फ्रंट और बैक से जूम कर सके, कैमरा को जूम भी करके देख सकते हो। कलर्स भी इसमें अच्छा ग्रीन कलर है नया।